मैं हूँ एलबी यादव का पसंदीदा ट्रैक्टर सौरज 734 है, कोई मुझसे मुकाबला करने वाला। बाप तो बाप रहेगा, बाप तो बाप रहेगा। और मैं हूँ निशु भाई का जान सौरज 855। आजा तो फिर देख लेते हैं कौन ज्यादा पावरफुल है, डरता कौन है, चल देख लेते हैं। तो जो एलबी यादव को पसंद करते हो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट जगह हैशटैग एलबी यादव लिखो, आज इसको हरा के रहेंगे। और जो निशु भाई को पसंद करते हो वो भी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो, कमेंट में जगह हैशटैग निशु भाई लिखो, आज दिखा दो निशु भाई को पावर। तो देख लेते हैं कौन ज्यादा पावरफुल है, लेट्स गो। अच्छा तो मेरा इंजन है 780 सीसी प्लस 37 एचपी का पावर देता हूँ, और बेटा मेरा इंजन है 3478 सीसी प्लस 50 बीएचपी का पावर देता हूँ। मेरा टॉप स्पीड है 28 किलोमीटर प्रति घंटा और मेरी टॉप स्पीड है 30 किलोमीटर प्रति घंटा। अच्छा तो मेरे ऑन रोड प्राइस है 7 से 8 लाख रुपीस और मेरे ऑन रोड प्राइस है 7 से 9 लाख रुपीस। तो गाइस एलबी यादव का फैन हो तो फायर वाला इमोजी भेजो, निशु भाई को फैन हो तो दिल वाला